अल्लाम स्टूडेंट्स वर्ष में खुश आमदीद आप देख रहे हैं वर्ष यूनविटी का खानपुर चैनल और आज की जो वीडियो है वो जैसे आप देख रहे हैं टॉपिक्स हमारा बड़ा इंपॉर्टेंट है दो हफ्ते हो चुके हैं क्लासेस को और अभी तक बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने अपने लेक्चर ही कम्प्लीट नहीं किए तो क्या उनको परेशान होने की ज़रूरत है या इसका भी कोई हल है तो इस सिलसिले में परेशानी वाली कोई बात नहीं है करना क्या है मैं आपको बताता हूँ इसी वीडियो में और वीडियो में मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे जैसे कहा जाता है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने से ये फ़ायदा होता है कि जो भी वीडियो हम बनाते हैं वो आपकी मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर नोटिफिकेशन की सूरत में आ जाती है और आप फिर उसको देख कर अपना जो भी है आपको गाइडलाइन चाहिए होती है वो आप उसको देख सकते हैं तो चलें एक जाते जाते मैं ये भी बता दूँ कि कोर्स सिलेक्शन की जो लास्ट डेट है वो कल पंद्रह मार्च अप्रैल है और उसके बाद कोर्स सिलेक्शन की डेट क्लोज़ हो जाएगी और फिर जो जिस तरह की सिलेक्शन आपने की होगी उसी के साथ आप चलेंगे और अगर किसी ने कोर्स सिलेक्शन नहीं की होगी तो फिर उसका सेमेस्टर वेस्ट हो जाएगा तो कोर्स सिलेक्शन भी कर लें और बाकी चलते हैं आज की जो हमारी वीडियो है कि दो हफ्ते मुकमल होने के बावजूद अगर आपने अभी तक अपने कोर्सेस या लेक्चर्स मुकम्मल नहीं किए तो फिर क्या करना चाहिए आपको तो जैसा कि जानते हैं कि अप्रैल फर्स्ट को ये चली थी क्लासेस आपकी और यहाँ से होते होते अब आप आज मैं जिस वक्त वीडियो बना रहा हूँ नौ बज के छियालीस मिनट हैं और चौदह अप्रैल की डेट है तो कल आ, जो है वो तीसरा हफ़्ता स्टार्ट हो जाएगा और इस दौरान बहुत सारा काम आपको कर लेना चाहिए था अगर नहीं किया किसी ने अभी तक तो अब वो क्या कर सकते हैं तो चलें चलते हैं एक एल की तरफ एल मैंने एक ओपन किया हुआ है और यहाँ पे देखें यहाँ पे जो लेसनस हैं उनको हम खोल के देखते हैं और फिर बताता हूँ कि अब इस स्टूडेंट ने करना क्या है हमने फॉर एग्ज़ाम्पल आपके सामने एक एल एम एस रखा है और यहाँ पर देखें एक एक सब्जेक्ट को तो यहाँ पर सिर्फ तीन लेसन ओपन किए गए हैं और अगर हम इसको अंदर से ओपन करके देखें तो जो वीक वन है उसमें सिर्फ़ और सिर्फ दो लेसन्स देखे गए हैं बाकी सारा वीक इनकम्प्लीट है और उसके बाद अगर वीक टू को देखें तो वो भी इनकम्प्लीट है यानी कि तीस लेसनस हो जाने चाहिए थे इनके लेकिन तीस नहीं हुए और अभी तक सिर्फ दो हुए हैं तो क्या करना होगा इस स्टूडेंट को वो मैं आपको बताता हूँ आ जाए ज़रा नेक्स्ट सब्जेक्ट में उसमें से देखते हैं हमारे कितने होने चाहिए थे यानी दो वीक कंप्लीट हो जाने चाहिए थे और दो वीक्स में जितने भी लेसनस हैं या लेक्चर हैं वो सारे के सारे होने चाहिए थे कंप्लीट। फर्स्ट वीक में सिर्फ एक देखा गया है और सारा पेंडिंग पड़ा हुआ है वीक टू में अगर जाए तो तैंतीस कम्प्लीट हो जाने चाहिए थे आज की तारीख तक लेकिन नहीं हुए तो ज़ाहिर इन्होंने भी कुछ करना होगा स्टूडेंट ने तो ये इनकी आ, जो स्ट्रेटजी है क्या होती है वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ इंग्लिश 513 इसको देख लेते हैं सेम एज़ जैसे जैसे मैं आके सब्जेक्ट चेक करता जा रहा हूँ वीक वन में सिर्फ़ दो प्ले किए गए हैं यानी कि देखे गए हैं और उसके बाद सारा वक्त खाली है कोई नहीं देखा गया और वीक टू में तीस कम्प्लीट हो जाने चाहिए थे इस सब्जेक्ट के लेकिन वो भी नहीं हुए पाँच के सेम एज़ आप अपने सब्जेक्ट चेक कर सकते हैं और अगर हम अगले सब्जेक्ट में जाएँ तो सेम एज़ वहाँ पर भी दो शो हो रहे हैं और यहाँ पर एक शो हो रहा है यहाँ पर तेरह शो हो रहे हैं तो यहाँ पर ज़रा देख लेते हैं कि ये तेरह कैसे आ गए नाम को क्लिक करने के बाद आप उसके अंदर चले जाते हैं डाटा बेस में और यहाँ पे तेरह इसलिए शो हो रहे हैं कि भाई यहाँ पे उनको को वाच करना या देखना कोई ज़रूरी नहीं कहा गया था तो इसलिए जो ऑटोमेटिक जैसे जैसे लैसें ओपन हो रहे हैं वो ये वहाँ पे तेरह शो हो रहे हैं यानी इसमें अटेंडेंस वाला इशू नहीं था तो इस वजह से जैसे जैसे वो रूटीन के साथ ओपन हो रहे थे वो शो हो रहे हैं अब आ जाए अगले में इंग्लिश पाँच में तो एक ही शो हो रहा है यहाँ पर वीक वन में टोटल छः लेसन थे एक ओपन हुआ है और उसके बाद वीक टू में जो है वो ग्यारह तक चले जाते हैं लेकिन कोई भी देखा नहीं गया तो अब इन्होंने करना क्या है तो इन्होंने करना ये है जैसे जैसे मैं आपको बता देता हूँ इन्होंने तैयारी सारी की सारी करनी होती है मैं आपको बता देता हूँ फॉर एग्ज़ाम्पल्स कि अगर जिन्होंने अभी तक कंप्लीट नहीं किए तो वो ये जो लैसेंस वाच करने हैं ये कोई लंबा चौड़ा काम नहीं है आप आ, दो से तीन घंटों में चार घंटों में या, किसी भी एक वीक को कंप्लीट कर सकते हैं आ, कोई मुश्किल नहीं है लेकिन दो चीज़ें हैं कि बहुत सारे स्टूडेंट्स लैसेंस देख के तैयारी करते हैं और जो बहुत सारे हैं उनसे ज़्यादा वो इनकी जो हैंड आउट्स हैं वो तैयारी करते हैं अब इन्होंने करना क्या है? ये जो स्टूडेंट्स हैं वो क्या करता है अब इन्होंने करना क्या है सबसे पहले तो इन्होंने अपने जो हैंड आउट्स हैं ना वो कर लेने हैं डाउनलोड ठीक है हैंड ऑट्स इंग्लिश पाँच सौ कौन सा है ये पाँच सौ दस है और ये सोशल लिंग्विस्टिक इसका नाम है और साथ में लिखा हुआ है हैंड ऑट तो चलें इसको हम यहाँ से ये डाउनलोड कर लेंगे ये डाउनलोड हो रही है फाइल ये इन्होंने रख लेनी है संभाल के अपने लैपटॉप में मोबाइल में भी कॉपी कर लेनी है और साथ में इसको ओपन कर लेना है इनकी जो सारी तैयारी होगी वो होगी इस बुक से यानी इन्होंने जो तैयारी करनी है अपनी क्विज़ के लिए असाइनमेंट के लिए और उसके बाद एग्जाम्स के लिए वो सारी इस हैंड आउट से होगी और इन्होंने जो बाकी करना है काम के जो इसकी अटेंडेंस है इसकी जो अटेंडेंस है वो इन्होंने इस तरह करनी है कि इनको बस जस्ट एज़ प्ले करना है वीडियोस को यानी अटेंडेंस जो है वो मार्क हो जाए और बाकी कोई इससे गर्ज नहीं है ये कोई स्टैंडर्ड तरीक़ाकार नहीं है लेकिन अगर आप साथ, साथ सबको सुनते हैं देखते हैं जो कहा जाता है तो यकीन आपके जो कंसेप्ट है बहुत स्ट्रॉग बनेंगे लेकिन अगर आप अभी तक नहीं उसको सुन सके तो कोई मसला नहीं है तो इस तरीके से भी आप काम कर सकते हैं क्योंकि ये दो चीज़ें हो जाती हैं ना अगर आप हैंड से तैयारी कर लेते हैं और साथ में लेक्चर सुन लेते हैं तो फिर वो हैंड वाला आपको समझ आ जाता है जल्दी और अच्छे तरीके से समझ आ जाता है क्योंकि एक बहुत बड़े प्रोफेसर्स हैं इनकी आप क्वालिफिकेशंस देखें तो मोस्टली पीएचडी लेवल के हैं जब आपको ये समझाने की कोशिश करते हैं अपने लेसन्स में तो आप इजीली समझ जाते हैं लेकिन अगर आप नहीं सुन पा रहे तो ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है कि बहुत ज़रूरी है आपके लिए तो ये एक ऑप्शन है तो आप सिंपली अपना जो हैंड आउट्स है वो डाउनलोड करें और उनसे पढ़ना शुरू करें तैयारी करें और साथ साथ में इनको इस हद तक कि आपकी जो अटेंडेंस पीछे ना रह जाए जिन जिन सब्जेक्ट की लगनी है तो आप उनको यहाँ से इस तरह से प्ले करते जाएं और मिनि जो मिनिमम टाइम होता है वो 25 परसेंट होता है अब ये टोटल वीडियो है यहाँ देखें तो पाँच मिनट और पंद्रह सेकंड की तो इसका 25 परसेंट मतलब आ, एक मिनट और कुछ सेकंड होंगे आ, तीस सेकंड बीस सेकंड के करीब करीब तो ये वीडियो कंप्लीट हो जाएगी यहाँ पे देखें तो आपके सामने मैंने बात करते करते ही यहाँ पर यह व्यू आ जाएगा और इस तरीके से ये जो पर्सन हैं अपने जो वीडियोस को हैं वो कंप्लीट कर लेते हैं अटेंडेंस के लिहाज से और इस तरह यहाँ पे देखें तो ये टोटल कोई डेढ़ मिनट के अंदर अंदर जो है वो एक वीडियो कंप्लीट हो गई और इस तरह अगर आप सिर्फ़ एक घंटा लगाएंगे किसी एक सब्जेक्ट के ऊपर तो आपकी जो अटेंडेंस है वो इस तरह से मार्क हो जाएगी और इसके बाद क्या करेंगे आप अपनी तैयारी जो इन हैंड से हैं वो अच्छी तरीके से पढ़ना शुरू करें समझना शुरू करें इसको और क्योंकि क्विज़ वगैरह जो है ना वो सारे के सारे इन हैंड आउट से और असाइनमेंट इन्हीं हैंड आउट से आनी है यानी मोस्टली जो आपका प्रैक्टिकल वर्क है वो इसी से शुरू होना है तो ये एक ऑप्शन मैंने आपके लिए रखा है कि अगर आपके लेक्चर्स बाकी हैं और नहीं आप उसको पहुंच पा रहे मतलब आप जॉब करते हैं कुछ और आपकी एक्टिविटीज़ है तो फिर सिंपली आप इसी तरीके से जैसे मैंने आपके सामने बताया है आपको इसी को फॉलो करें और अपनी जो स्टडीज़ है वो उसको कंप्लीट कर लें अब यहाँ पे देखें ये ओपन नहीं हुआ तो हम इसको दोबारा से क्लिक करके देख लेते हैं ताकि ये ओपन हो जाए तो का ऐसे हो जाता होता है कि वो आपका जो लेसेंस है व्यू हमने कर लिया है नहीं ओपन हो रहा तो यहाँ पर हम इसको अगले लेसेंस में चले जाते हैं और दोबारा से रिफ्रेश करेंगे तो आपका लेसनस आपके सामने आ जाता होता है जैसे कि अभी आपके सामने था कि जो थ्री हमने कंप्लीट किया था बातों बातों में और फोर्थ के ऊपर आ गए थे लेकिन वो प्ले नहीं हो रहा था तो ये प्ले होना शुरू हो गया और ये टोटल पाँच मिनट पैंतीस सेकेंड है और अगर मैं आपसे मज़ीद थोड़ी सी बात करूँगा तो इसी दौरान ही ये हमारा जो लेसनस है ये भी कम्प्लीट हो जाएगा और आप देखेंगे कि टोटल तीन मिनट के अंदर या चार मिनट के अंदर हमने दो लेसनस कम्प्लीट कर लिए और इस तरह हम बहुत जल्दी से अटेंडेंस वाला जो इशू है वो सॉल्व कर सकते हैं और बाकी तैयारी के लिए हमारा जो फोकस होगा वो हमारे हैंड आउट साउंड और अभी से पूछा जा रहा है मुझसे मुख्तलिफ़ ग्रुप्स में और कमेंट्स में भी हमें पेपर्स का जो पैटर्न है वो बताएं और इस तरह की सारी चीज़ें तो मैं आपके साथ ये आपको कहूँगा कि आपने चलना है सीकुंस के साथ जैसे जैसे जो चीज़ें आ रही हैं उनको करना है आपने तो यू में जो तरीका तरीक़ाकार है वो यही है कि जो अगर क्लासें स्टार्ट हैं तो आप क्लासों के ऊपर फोकस करें जब कोईज़ज़ आना शुरू होंगे तो उसके ऊपर फोकस करेंगे असाइनमेंट्स के ऊपर फोकस करेंगे दैन जब एग्ज़ाम आएगा तो आपने फिर एग्ज़ाम की तरफ जाना है क्योंकि दरम्याण में ये जो दो चीज़ें होंगी क्विज़ और असाइनमेंट्स और बाकी जो एक्टिविटीज़ होंगी वो जब आप उसको अच्छे तरीके से कर लेंगे तो फिर आपके लिए मिड टर्म एग्ज़ाम में जाना कोई मुश्किल नहीं होगा लेकिन जैसे एनुअल सिस्टम में होता है ये बाकियों में कि बस दरमियान में कोई चीज़ नहीं होती और जाके फाइनल पेपर ही देने होते हैं तो ये उस तरह नहीं है यह थोड़ा थोड़ा ही आपको साथ साथ चीज़ें करनी है और साथ साथ ही लेके कंप्लीट करनी है तो इसी तरीके से आपने जो सक्सेस हासिल करनी है यहाँ पर वर्चुअल यूनिवर्सिटी में तो ये थोड़ी, थोड़ी थोड़ी चीज़ों को साथ मिला के करवाते हैं और उन्हीं के नंबर आपके साथ ऐड करते हैं तो यहाँ पे देखें तो टाइम एक मिनट और 21 सेकंड 22 सेकंड होने वाले हैं तकरीबन तो इसी दौरान ये व्यू हो गया और साथ में हम अगर नहीं पढ़ते इस चीज़ को क्योंकि हमने सोच लिया है कि हमने हैंड आउट से तैयारी करनी है जो मोस्टली लोग करते हैं तो ये हमारा लेसन नंबर फोर भी कम्प्लीट हो गया और इस तरह हम फाइव के ऊपर जा सकते हैं इस तरह जो मैं आपको एक रिपीट कर कर चीज़ें दिखा रहा हूँ कि अगर आप अटेंडेंस के हवाले से इशू है तो फिर ये मसला बड़ा आसानी के साथ आप इस तरह से हल कर सकते हैं लेकिन पूरा जो फ़ोकस है वो आपका इन हैंड आउट्स के ऊपर अब हो जाना चाहिए क्योंकि टाइम बड़ी जल्दी से गुजर रहा है और आपको पता है कि पेपर्स भी अगले महीने के लास्ट में आ जाएंगे चलें यहाँ पे इस वीडियो को ख़त्म करते हैं और मज़ीद मैं अगर आपको दिखा दूँ कि अगर हम वापस जा के पाँच सौ दस को चेक करते हैं तो जब हम आए थे तो दो थे लेसन हमारे ओपन अब वीक वन पे हम देखे हैं तो यहाँ हमारे चार हो चुके हैं और पाँच ओपन हो चुका है तो इस तरह हम अपनी जो अटेंडेंस है वो एक डेढ़ घंटे के अंदर जो है ना दो वीक को कंप्लीट कर सकते हैं अगर हम बैठ जाएं आराम के साथ और इस तरह टोटल जो है हमारा दो हफ्तों का काम मैक्सिमम अगर आपके छः सब्जेक्ट हैं तो आप पाँच से छः घंटों के अंदर अंदर कम्प्लीट कर सकते हैं और उसके बाद फिर आगे साथ साथ चलते जाएँ और साथ साथ ही अपने जो हैंड आउट्स हैं उनको अच्छे तरीके से कंसल्ट करते जाएँ ठीक है तो इस तरह आप इंशाल्लाह वर्ष यूनिवर्सिटी में सक्सेस हासिल करेंगे और बाकी कुछ जो मैथ के हैं सब्जेक्ट्स या प्रैक्टिकल टाइप की चीज़ें हैं या साइंस वाले हैं वो लाजमी लेक्चर सुने क्योंकि उसमें बहुत सारे नॉलेज है, ऐसी है जो आपने पहले नहीं पढ़ी होगी और लेक्चर्स जब आप सुनते हैं तो फिर आप उसको अच्छे तरीके से समझ लेते हैं यहाँ मैंने सिर्फ आपको एक ऑप्शन दिया है आ, स्पेशली जो थ्योरी के सब्जेक्ट्स हैं उसमें जो दूसरे सब्जेक्ट हैं साइंस वाले मैथ वाले और कुछ कंप्यूटर लैंग्वेजेस हैं तो उसमें आप लाजमी हर हाल में लेक्चर सुने ताकि आपके जो कंसेप्ट वो ठीक से क्लियर हो सके तो चलते हैं आ, वीडियो को ख़त्म करते हैं होपफुली आप इस चीज़ का फ़ायदा उठाएंगे और आप इस चीज़ को बिल्कुल इग्नोर मत करिएगा कि अगर मैंने आपको ये इस तरीका शिकायत दिया है कि आपने लेक्चर नहीं सुनने तो इस तरीके को फॉलो करना है तो ये एक ऑप्शन है ठीक है लेकिन कोशिश करें कि आप दोनों तरीके ही कंप्लीट करें यानी लेक्चर अच्छे तरीके से सुने और उसके बाद हैंड आउट्स को फॉलो करें ताकि आपके जो कंसेप्ट है अच्छे बन सकें और आपका रिज़ल्ट भी अच्छा आए तो चलते हैं वीडियो ख़त्म करते हैं और जाते जाते इस चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिएगा बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि अगली जो वीडियो है वह आपके साथ शेयर की जा सके अपना ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफिज़